तो अक्षु शुरू करो, आज का क्या काम है? खेत का। खेलना नहीं है, ये ब्लॉक्स को यहाँ से वहाँ शिफ्ट करना है। तो चलो जल्दी शुरू करो। तो तुम्हारे पास है एक जेसीबी और एक डंप ट्रक, ठीक है? और वो है टैंकर, पर टैंकर का भी काम नहीं है, टैंकर का बाद में काम करेगा, ठीक है? चलो जल्दी जल्दी इसमें ब्लॉक्स भरो और ब्लॉक्स को शिफ्ट करना है यहाँ पर। शुरू करो शुरू करो। तो शुरू करो, ठीक है? जल्दी से जेसीबी से उठाओ, ब्लॉक्स उठाओ। ये चलो अब डंप ट्रक में इसे डालो। लाओ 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 लाओ। ओए ओए ओए, ओए ओए, नीचे गिरा दिए, नीचे गिरा दिए। फिर से डालो, फिर से डालो।